हेलो फ्रेंड्स, मायसेल्फ रसिका पगारिया फ्रॉम अरहम जूनियर कॉलेज. इन लास्ट लेक्चर वी स्टडीड अबाउट द डेफिनेशन एंड नेचर ऑफ जस्टिस. देन वी मूव टूवर्ड्स द जस्टिस इज द क्वालिटी ऑफ बोथ इंडिविजुअल एंड स्टेट. सी, जस्टिस एक ऐसा चीज़ है जो इंडिविजुअल में भी ज़रूरी है और स्टेट में भी ज़रूरी है. इफ़ यू वॉन्ट टू हैव एन आइडियल स्टेट, देन देर शुड बी अ जस्टिस फॉर एन इंडिविजुअल एज वेल एज फॉर द स्टेट. बोथ गो हैंड इन हैंड. देन वी सॉ आर्किटेक्टोनिक नेचर ऑफ जस्टिस. जिस तरह से आर्किटेक्ट लाइक वी से वी नो द कार्पेटर हैज़ मेड द डोर, बट अगर दरवाज़ा ख़राब होता है तो वी डोंट से ना कि बाबा द होल हाउस इज़ बैड. इट डिपेंड्स अपॉन द आर्किटेक्ट. आर्किटेक्चर उसको कितने अच्छे से समझाता है, उसकी क्या स्किल्स है, इस पर सारा डिपेंड होता है. सो जस्टिस एज कम्पेयर विद द आर्किटेक्ट. नाउ विल मूव टूवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट, जस्टिस इन पॉलिटिकल अरिना. जस्टिस इज नॉट सिंपली अ मॉरल गुडनेस ऑफ ह्यूमन वर्च्यू, इट हैज़ ऑल्सो पॉलिटिकल वैल्यू. सी, जस्टिस क्या है? जस्टिस इज नॉट सिंपली अ मॉरल गुडनेस ऑफ ह्यूमन वर्च्यू, इट हैज़ ऑल्सो पॉलिटिकल वैल्यू. सी, जस्टिस में क्या है? पॉलिटिकल वैल्यू भी है. इट इज़ अ क्वालिटी दैट एनेबल्ड मैन टू एंटर इन टू रिलेशन विद अदर फेलो सिटीजन, एंड दिस रिलेशन forms human society which is subject matter of political science. See, यहाँ पे justice क्या है? Justice is not simply a moral goodness of human virtue, but it has some value also. इससे क्या होता है? Human being सबके साथ अच्छे से behave करता है, right? If he behaves properly, he can have a good relation. And if we have a good relation, then we can have a good society, which is the subject matter of political science. एक अच्छी society कैसे होगी? It is just a matter of a political science. Justice teaches every individual to practice self-control. Justice क्या है? Justice से क्या है? Every individual comes to know about the self-control. हर कोई अपना अपना self-control कर सकता है with the help of justice. It prevents many from doing those acts which are harmful to other members of the society. See, it prevents many. Like, बहुत जन को prevent करता है वो एक्ट करने से विच इज़ हार्मफुल टू द सोसाइटी. द एक्ट विच वुड कॉज हार्मफुल टू द सोसाइटी, विच वुड कॉज हार्मफुल टू द अदर पीपल, यू कैन प्रिवेंट दैट विद द हेल्प ऑफ जस्टिस. सेल्फ रेजिस्टेंस इज देयरफॉर एसेंशियल फॉर एनी पॉलिटिकल सोसाइटी. सी, सेल्फ रेजिस्टेंस लाइक खुद पे कंट्रोल करना, खुद का संभाल के लेना, इट इज़ नेसेसरी टू हैव अ पॉलिटिकल सोसाइटी. While analyzing justice, the following observation has been made by a psychiatrist. See, while analyzing justice, the following observations has been made by a psychiatrist. Justice is, for Plato, at once a part of human virtue and the bond which does men together in state. See, justice kya hai? As per Plato, is the part of human virtue, jisse kya hai? Bahut se log saath mein aate hai state mein. It is an identical quality which makes man good and which makes him social. See, ये क्या है? एक quality है जिससे क्या है? एक अच्छा आदमी बनता है, और एक अच्छे आदमी से ही एक अच्छी society बनेगी, right? When you will say your society is good, when there are people around the society are good, like सब कोई अच्छे से behave करेंगे, ये करेंगे, तो क्या है? तो society भी आपकी अच्छी बन जाएगी. This identification is the first and fundamental principle of Plato's political philosophy. ये जो identification है, it is the fundamental principle. Fundamental principle मतलब basic principle of political philosophy. Now moving towards the next point. Socrates admits the political value of justice, but they deny its human value. That is, it is a moral goodness. See, what sophist admits that the political value of justice. See, justice ज़रूरी है, but human value that is a moral goodness. Human value क्या है? It is all about the moral goodness. It was a great drawback on the part of sophist. Justice or morality for the sophist was essential for the formation of political society. जस्टिस और मॉरलिटी दोनों ज़रूरी है टू फॉर्म अ पॉलिटिकल सोसाइटी. सोफिस्ट रिफ्यूजल टू एक्सेप्ट इट एज
ह्यूमन वैल्यू हैज नॉट बीन ऑब्जर्व्ड बाय प्लेटो. सी सोफिस्ट क्या है? रिफ्यूजल टू एक्सेप्ट इट. सोफिस्ट क्या है? एक्सेप्ट नहीं करता ह्यूमन वैल्यू हैज बीन अप्रूव्ड बाय द प्लेटो. एनालाइजिंग फ्रॉम दिस एंगल वी कैन से दैट प्लेटोस थ्योरी ऑफ जस्टिस इज अ कॉम्प्रिहेंसिव एंड परफेक्ट कॉन्सेप्ट. सी एनालाइजिंग फ्रॉम दिस एंगल वी कैन से दैट प्लेटोस थ्योरी ऑफ जस्टिस इज कॉम्प्रिहेंसिव एंड परफेक्ट कॉन्सेप्ट. ये सब देखने के बाद अपन क्या बोल सकते हैं कि प्लेटोस थ्योरी ऑफ जस्टिस ये क्या है, ये एक परफेक्ट कॉन्सेप्ट है. नाउ जैसे अपन ने देखे ये थ्योरी के कुछ इंपॉर्टेंस भी है, उसी तरह बाकी सब थ्योरियों की तरह से इसके ड्रॉबैक्स भी है. राइट, सी वी हैव सीन द वैल्यू ऑफ एडुकेशन एंड ऑल, ये सब अपन ने देखा है ना. अपन ने देखा कि क्या किसके हर किसी के ड्रॉबैक्स है. लाइक प्लेटो ने जो भी बोला है सब आइडल तो है नहीं, लाइक कुछ अच्छे पॉइंट्स भी है कुछ बुरे पॉइंट्स भी है. राइट, तो इट हैज़ इट्स ओन ड्रॉबैक ऑल्सो. उसी तरह जस्टिस के भी कुछ ड्रॉबैक्स है. सो लेट्स हैव अ लुक ऑन इट. प्लेटोनिक कंसेप्शन ऑफ जस्टिस हैज बीन क्रिटिसाइज इन मेनी वे. इट इज बेस्ड ऑन सेल्फ कंट्रोल एंड सेल्फ एब्लिगेंस ऑफ द इंडिविजुअल इन द इंटरेस्ट ऑफ द सोसाइटी. सी इट इज बेस्ड ऑन सेल्फ कंट्रोल. राइट, ये सारा किस पे बेस्ड है उसका? इट इज बेस्ड ऑन सेल्फ कंट्रोल. सेल्फ कंट्रोल पे बेस है ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द सोसाइटी. प्लेटोस कंसेप्ट ऑफ जस्टिस डज नॉट प्रोवाइड फॉर क्लास ऑफ इंडिविजुअल विल्स एंड कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन वन इंटरेस्ट एंड अदर. सी प्लेटोस कंसेप्ट ऑफ जस्टिस क्या है? इट डज नॉट प्रोवाइड फॉर क्लास ऑफ इंडिविजुअल्स विल. लाइक इंडिविजुअल विल के ऊपर ध्यान तो दिया ही नहीं है. और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट एंड अदर्स, लाइक आपकी इच्छा क्या है इसके ऊपर सारा कॉन्ट्रडिक्टरी है. इट इन्वेस्टिगेट्स अ ड्यूअल यूनिफॉर्मिटी एंड हार्मोनिटी ऑफ अ सोशल लाइफ. थर्ड पॉइंट, इट इज अ सिस्टम ऑफ ड्यूटीज एंड नॉट ऑफ राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल एंड येट द टू मस्ट ऑलवेज बी कोरिलेट इन अ हेल्दी सोसाइटी. सी जस्टिस को क्या बोला है उन्होंने? आपकी एक ड्यूटी बोला है. इट इज नॉट द राइट ऑफ एन इंडिविजुअल. लाइक जस्टिस मिलना इज नॉट, यहाँ पे क्या बोला है प्लेटो ने? जस्टिस मिलना इज नॉट द राइट ऑफ एन इंडिविजुअल, इट इज द ड्यूटी ऑफ एन इंडिविजुअल. और राइट्स एंड ड्यूटीज दोनों साथ साथ में ही जाते हैं. राइट, बोथ आर रिलेटेड टू ईच अदर. इफ यू वॉन्ट टू हैव अ हेल्दी सोसाइटी, इफ यू वॉन्ट टू हैव अ गुड सोसाइटी, देर शुड बी द जस्टिस एंड ड्यूटी, सॉरी राइट्स एंड ड्यूटीज शुड गो हैंड इन हैंड. द थेरी इज बेस्ड ऑन द कंसेप्ट ऑफ फंक्शनल स्पेशलाइजेशन बट इट इग्नोर्स इट्स इविल. सी ये जो थेरी है इट इज बेस्ड ऑन कंसेप्शन ऑफ फंक्शनल स्पेशलाइजेशन बट इट इग्नोर्स इट्स इविल्स. इट डज नॉट सफिशेंटली रियलाइज एंड प्रॉपरली प्रोवाइड फॉर द होल ऑफ ह्यूमन पर्सनैलिटी. इट वो क्या है, ह्यूमन पर्सनैलिटी के बारे में ज़्यादा कुछ भी नहीं बोला गया है इसमें. सो दिस इज वन ऑफ इट्स ड्रॉबैक. टू कंडेमन अ मैन टू वन स्पेशल फंक्शन इज टू अज्यूम दैट बी इज ऑल एपिटाइट ऑन ऑल रीजन वेयर एज एन एवरेज मैन हैज ऑल द थ्री एलिमेंट्स इन हिम. सी अपन क्या बोलते हैं, किसी एक आदमी को स्पेशलाइज करना चाहिए, किसी ना किसी चीज़ में स्पेशलाइज रहना चाहिए. राइट, अगर वो उसका अगर उसको स्पेशलाइजेशन नहीं भी करना हो, नहीं इच्छा है, तभी भी उसको फोर्सफुली करना ही पड़ेगा ना, ऐसे बोला गया है यहाँ पे, तो वो एक ड्रॉबैक है. लाइक विल के अगेंस्ट जाके भी, अभी आप में ड्राइंग का कला है. लाइक यू कैन ड्रॉ वेरी गुड ड्राइंग, यू कैन हैव करियर इन इट, बट यू आर नॉट विलिंग टू डू सो. राइट, आपके पास स्पेशलाइजेशन स्किल है सब है, बट आपको उसमें करना नहीं है, तो इट्स अगेंस्ट योर विल. बट यहाँ पे स्पेशलाइजेशन उसमें किया तो आपको उसी में करना पड़ेगा. द आइडियल ऑफ वन मैन वन वर्क मिलिटेट्स अगेंस्ट द फुल डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन पर्सनैलिटी एंड डिप्राइव द कम्युनिटी ऑफ द फुल एंड रिचेस्ट वराइटी ऑफ राइट. यहाँ पे क्या है, एक आदमी ने एक ही काम अच्छे से करना चाहिए. क्यों भाई, उस आदमी में अगर दो तीन कलाएं और भी अच्छी अच्छी है, वो और कोई काम पार्ट टाइम कर सकता है उस कला के हिसाब से, तो वो क्यों नहीं करना चाहिए? कर सकते हो ना आप, करना चाहिए ना उसने. बट यहाँ पे प्लेटो क्या बोलते हैं, नहीं, एक आदमी ने एक ही इसमें स्पेशलाइज करना चाहिए. इससे क्या होगा, उसका पूरा पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होगा क्या? एक आदमी एक ही काम कर रहा है जबकि उसमें पोटेंशियल है दो तीन और काम करने के भी. लाइक वी सी मैनी पीपल डूइंग जॉब
लाइक आधा दिन जॉब करते हैं, राइट, आधा दिन क्या करते हैं वो, आधा दिन देखो वो ट्यूशंस वगैरह लेते हैं या पार्ट टाइम कुछ और भी काम कर लेते हैं। नाउ वी सी स्टूडेंट्स ऑल्सो, राइट, आप लोग पढ़ाई करते करते बाकी क्लासेस भी कर रहे हो ना, राइट, और यू डू समवेयर जॉब ऑल्सो। मैंने बीकॉम के बहुत से बच्चों को देखा है जो जॉब करते हैं, स्पेशली नाइट शिफ्ट के लिए भी जाते हैं वो लोग। क्यों भाई, आप पढ़ाई कर रहे हो ना, आप मास्टर्स की डिग्री ले रहे हो, आप ग्रेजुएशन की डिग्री ले रहे हो, तो आप जॉब क्यों कर रहे हो? क्योंकि उनके पास टाइम है, उनके अंदर वो स्किल है, वो टैलेंट है, वो दोनों चीज़ें मैनेज कर सकते हैं। तो क्या हो रहा है, पूरा पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो रहा है। बट अकॉर्डिंग टू प्लेटो वॉट ही सेज, वन शुड डू ओनली वन वर्क। प्लेटोनिक जस्टिस इज स्टैटिक एंड पैसिव। प्लेटोनिक जस्टिस क्या है? इट इज स्टैटिक एंड पैसिव, इट इज टू सब्जेक्टिव, हेंस इट इज नो जस्टिस एट ऑल। क्या है, बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव है और जस्टिस है ही नहीं। इट डज नॉट इशू फॉर दिस अ कॉन्सेंट्रेट जुडिशल ऑर्गेनाइजेशन, इट डज नॉट इशू फॉर दिस अ कॉन्सेंट्रेट जुडिशल ऑर्गेनाइजेशन। थ्रू दिस थ्योरी ऑफ जस्टिस द रिकन्सोलिएशन प्लेटो अटेम्प्ट टू इफेक्ट बिटवीन सेल्फ इंटरेस्ट एंड पब्लिक ड्यूटी इज नॉट वेरी सेटिस्फैक्ट्री। थ्रू दिस थ्योरी, सी ये थ्योरी ऑफ जस्टिस से क्या पता चलता है, प्लेटो अटेम्प्ट टू इफेक्ट बिटवीन सेल्फ इंटरेस्ट एंड पब्लिक ड्यूटी इज नॉट वेरी सेटिस्फैक्ट्री। प्लेटो ने जो भी बोला है सेल्फ कंट्रोल पब्लिक ड्यूटी, इसके बारे में लाइक अच्छे से नहीं बोला है और दोनों मैच नहीं होते, बोथ गोज ऑन कॉन्ट्रडिक्टरी। इट टेल्स ओनली अबाउट द ड्यूटीज, इट इज अ सिस्टम ऑफ ड्यूटीज ओनली, राइट्स आर इग्नोर्ड ऑल टुगेदर। राइट्स कुछ भी नहीं दिए हैं, राइट्स को पूरी तरह से इग्नोर किया है। सी ड्यूटीज एंड राइट्स बोथ गो हैंड इन हैंड, राइट, अगर आपको राइट्स है तो आपके कुछ ड्यूटीज भी हैं, आपको आपके ड्यूटीज निभाने हैं तो राइट्स को भी समझना पड़ेगा, दोनों में गहरा रिलेशन है। बट प्लेटो ने क्या बोला है, प्लेटो इज सेइंग ओनली अबाउट द ड्यूटीज, ही डज नॉट से एनीथिंग अबाउट द राइट्स, सो राइट्स आर इग्नोर्ड ऑल टुगेदर हियर। प्लेटोनिक जस्टिस फेल टू प्रमोट द हैप्पीनेस ऑफ ऑल। प्लेटोनिक जस्टिस क्या है, इट फेल्स टू प्रमोट द हैप्पीनेस ऑफ ऑल। अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल, प्लेटो इन द रिपब्लिक डिप्राइज द गार्डियंस ऑफ हैप्पीनेस एंड सेज दैट द लेजिस्लेटर ओथ टू मेक द होल स्टेट हैप्पी। सी अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल क्या बोलता है, प्लेटो रिपब्लिक में क्या कर रहा है, ही ट्राइज टू मेक एवरी वन हैप्पी और लेजिस्लेशन के अगेंस्ट भी जाके वो सबको खुश करने की ट्राई कर रहा है। बट द होल कैन नॉट बी हैप्पी अनलेस मोस्ट और ऑल और सम ऑफ इट्स पार्ट एंजॉय हैप्पीनेस। देखो लेकिन सब तो एक साथ खुश नहीं हो सकते, कोई खुश होता है तो कोई दुखी होता है। जैसे अपने यहाँ पे बजट बनता है तो बजट में सबको किसी का ज़्यादा होता है, किसी का कम मिल जाता है बजट में, राइट। अभी कभी कभार रेलवे मिनिस्टर को ज़्यादा मिल जाता है ताकि रेलवे डेवलप हो, कभी रोड्स एंड डेवलपमेंट्स के लिए हो जाता है, कभी एग्रीकल्चर, थोड़ा थोड़ा फ़ायदा सबका होता है। बट पूरी तरह से फुल फ्लेज फ़ायदा सबका होता है क्या? नहीं, किसी का ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है, किसी डिपार्टमेंट का ज़्यादा फ़ायदा होता है, तो किसी डिपार्टमेंट का कम फ़ायदा होता है। तो इसी तरह से यहाँ पे भी हो रहा है, तो हर किसी को खुश नहीं रख सकता, कोई खुश हो सकता है, कोई बहुत ज़्यादा खुश होगा, कोई थोड़ा ही खुश होगा। प्लेटोस जस्टिस गिव्स अ मोनोपोली ऑफ पॉलिटिकल पावर टू वन क्लास, दैट इज द फिलोसोफर ओनली। सी प्लेटो जस्टिस क्या दे रहा है, वो एक मोनोपोली क्रिएट कर रहा है, मोनोपोली सिर्फ एक क्लास के लिए इंपॉर्टेंस है, दैट इज द फिलोसोफर ओनली। जैसे पॉलिटिकल पावर सिर्फ फिलोसोफर के हाथ में रहेगी, क्यों? फिलोसोफर एक ऐसा इंसान है जो ऑलराउंड डेवलपमेंट हो चुका है। अपन ने देखा एडुकेशन टिल द एज ऑफ 35 ही शुड गो ऑन स्टडी, उसके बाद वो फिलोसोफर बन सकता है, उसके बाद ही रूल्स द स्टेट, वो भी मैसिव पे डिपेंड है, लाइक लोगों पे डिपेंड रहेगा। तो ये हमेशा थोड़ी ऐसे होता जाएगा, तो बाकी सब क्लास के अगर आगे भी आना चाहे तभी भी नहीं आएंगे आगे, उनमें भी अगर फिलोसोफर बनने की अगर उनमें ताकत रहेगी, फिलोसोफर बनने की उनमें इच्छा रहेगी, उतना उनकी कैपेबिलिटी रहेगी, तभी भी वो नहीं बन पाएंगे। हाउएवर वेल ट्रेंड मॉरली एंड स्पिरिचुअली इज बाउंड टू डीमोरलाइज दैट क्लास सूनर और लेटर एंड करप्ट द स्टेट। सी इससे क्या होगा, एक ना एक दिन अपना स्टेट तो करप्ट होना ही है, क्योंकि मोनोपोली एक के हाथ में ही है। लाइक जो फिलोसोफर तो जो 35 तक पढ़ाई करेंगे, जो फिलोसोफर बन गया है,
वही सब कुछ कर पाएगा, बाकी के तो किसी को कुछ मिलेगा नहीं। तो जो भी है एक मोनोपोली उनके हाथ में जाएगी, इससे क्या होगा, इससे करप्शन तो स्टेट में ऐसे ही बढ़ने वाला है। जीलर क्रिटिसाइज इट एज एन एरिस्टोक्रेटिक कंसेप्ट, बट सेलिम रिमार्क्स दैट द ट्रीटमेंट इज ओनली अ लॉजिकल कंक्लूजन ऑफ हिज अजम्पशन। सी, हर कोई अलग अलग अपना बोल रहा है। कोई कोई जेलर क्या बोलता है, ये गलत कंसेप्ट है, बट सेलिम रिमार्क्स दैट इट इज अ ट्रीटमेंट इज ओनली अ लॉजिकल कंक्लूजन ऑफ हिज कंजम्पशन अजम्पशन। ये सिर्फ एक लॉजिकल कंक्लूजन है, प्रैक्टिकली पॉसिबल होगा नहीं। इट एक्सपोजेस द फिलोसोफर रूलर टू द टेम्पटेशन ऑफ आइडेंटिफाइंग पब्लिक इंटरेस्ट विद देयर ओन क्लास इंटरेस्ट। सी, इट एक्सपोजेस द फिलोसोफर किसके लिए, कि तू रूल कर, लोगों के बारे में मत सोच, हर क्लास में इंटरफेयर मत करो, अपना अपना देखो, अपना अपना करो। द प्लेटोनिक जस्टिस विथ कम्युनिज्म ऑफ वाइव एंड प्रॉपर्टी इग्नोर्स द इसेंशियल्स ऑफ द ह्यूमन फिलोसॉफी एंड डिनाइज सेटिस्फैक्शन टू द फंडामेंटल कार्विंग ऑफ द ह्यूमन सोल। सी, जो प्लेटोनिक जस्टिस विथ कम्युनिज्म ऑफ वाइव्स एंड प्रॉपर्टी क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पूरी तरह से इग्नोर किए हैं। लाइक जो ह्यूमन साइकोलॉजी है उस पर तो ध्यान दिया ही नहीं है, फंडामेंटल्स राइट से उस पर ध्यान दिया नहीं है। द होल कंसेप्ट इज इम्प्रैक्टिकल एंड अनरियलिस्टिक। तो पूरा कंसेप्ट क्या है, द होल कंसेप्ट इज अनरियलिस्टिक। इट इज स्टैटिक, इट असाइन्स अ मैन अ पर्टिकुलर पोजिशन इन लाइफ एंड कंडेम्स हिम टू दैट पोजिशन थ्रू आउट हिज लाइफ। सी, इट इज़, ये क्या है, इट इज स्टैटिक है। इट असाइन्स अ मैन अ पर्टिकुलर पोजिशन, मैन को एक पर्टिकुलर पोजिशन लेता है इन लाइफ एंड कंडेम्स हिम टू पोजिशन थ्रू आउट हिज लाइफ। अकॉर्डिंग टू विल डोनाट, प्लेटो इज टू एंशियस टू हैव अ मूविंग पिक्चर ऑफ दिस वर्ल्ड बिकेम अ फिक्स्ड एंड स्टिल टैबिलियो। सी, प्लेटो इज टू एंशियस टू हैव अ मूविंग पिक्चर ऑफ दिस वर्ल्ड। लाइक पूरा वर्ल्ड के बारे में ये सब कंसेप्ट करना इस गलत होगा ना। ही लव्स ऑर्डर एक्सक्लूसिव लाइक एनी टिमिड फिलोसोफर एज ही हैज बीन फ्राइटन बाय द डेमोक्रेटिक टर्बुलेंस ऑफ द एथेंस इनटू एक्सट्रीम नेगलेक्ट ऑफ इंडिविजुअल वैल्यू। उसने क्या किया है, इंडिविजुअल वैल्यू को कोई इंपॉर्टेंस नहीं दिया है, राइट। इट इज सेड दैट प्लेटो हैज सेक्रीफाइज द इंडिविजुअल फॉर द सेक ऑफ इफिशंसी। लाइक आप में इफिशंसी है तो भी आपको सेक्रीफाइस करनी ही पड़ेगी। बट वैपरिन डज नॉट एग्री विद दिस बिकॉज अकॉर्डिंग टू हिम, फॉर प्लेटो द स्टेट इज इफिशियंट बिकॉज इट इज जस्ट, इट इज नॉट जस्ट बिकॉज इट इज इफिशियंट। फॉर प्लेटो क्या है, द स्टेट इज इफिशियंट बिकॉज इट इज जस्ट, क्योंकि स्टेट इफिशियंट है क्योंकि उसके अंदर वैसे करने की ताकत है। It is not just because it is efficient. Plato does not say anything about freedom. As a matter of fact, Plato's philosophy of justice is the most savage and the most profound attack upon ideas which history can show. See, Plato does not say anything about the freedom. Like freedom के बारे में, किधर किस चीज़ में freedom है, इसके बारे में Plato ने कुछ भी नहीं बोला है। Is the most savage and the most profound attack upon ideas which history can show. It denies every axiom of process through and challenges all its foundless ideas. It denies क्या है, it हर कोई challenge लेने के लिए तैयार नहीं रहता है और अपनी basic idea वो छोड़नी पड़ती है। Equality, freedom, self-control all are condemned as illusion which can be held by आइडियलिस्टिक होल सिंपथाइज आर स्ट्रॉन्गर देन देयर सेंस, राइट्स क्रॉसमैन। क्रॉसमैन क्या बोलता है, इक्वलिटी, फ्रीडम, सेल्फ कंट्रोल ऑल आर कंडेम्स एज इल्यूशन विच कैन बी हेल्ड बाई एन आइडियलिस्टिक। सी, आइडियलिस्टिक रहोगे तो इक्विटी, फ्रीडम, सेल्फ गवर्नमेंट ये सारे ज़रूरी है, विथ उसके साथ साथ सिंपथी ऑल्सो प्लेज एन सेंस, उसमें भी एक सिंपथी का भी एक इम्पॉर्टेंट रोल है। इट इज टू सब्जेक्टिव एंड डज नॉट इशू इन एन ऑब्जेक्टिव लॉ फॉर द गार्डियंस ऑफ द पीपल। अब ये जो थेरी है ये क्या है, बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव है और इसके अंदर ज़्यादा कुछ ऑब्जेक्ट, इससे ज़्यादा कुछ लॉफुल है नहीं।
मतलब बहुत ज़्यादा लॉफुल है नहीं बोला गया है। मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट, द वैल्यू ऑफ प्लेटोस थ्योरी। इन स्पाइट ऑफ अबो क्रिटिसिज्म, प्लेटोस थ्योरी ऑफ जस्टिस इज एन इमेंस वैल्यू। सी आई नो उसके अंदर बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं, फिर भी प्लेटोस थ्योरी ऑफ जस्टिस इसका भी बहुत ज़्यादा उस वक्त इम्पोर्टेंस थी। इट इज़ अ काइंड ऑफ दिस अगेंस्ट इंडिविजुअलिज्म। ये क्या है? इट इज़ द अगेंस्ट इंडिविजुअलिज्म। द कंसेप्ट पोस्टुलेट अ व्यू ऑफ द इंडिविजुअल एज नॉट एन आइसोलेटेड सेल्फ बट पार्ट ऑफ एन ऑर्डर इंटेंडेड नॉट टू परस्यू द प्लेजर ऑफ आइसोलेटेड सेल्फ बट टू फिल एन अपॉइंटेड प्लेस इन दैट ऑर्डर। द कंसेप्चुअल क्या है यहाँ पे? द कंसेप्चुअल पोस्टल क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? एक ऑर्डर लाने के लिए ज़रूरी है, हर चीज़ खुशी के लिए नहीं करनी चाहिए, कभी कभी खुशी के अगेंस्ट भी करना चाहिए ताकि हर जगह पीस मेंटेन हो सके। प्लेटोस जस्टिस इज यूनिवर्सल इन कैरेक्टर एंड इज अनदर नेम फॉर द होल ड्यूटी ऑफ मैन। सी प्लेटोस जस्टिस क्या है? ये पूरे यूनिवर्स के लिए एक प्रॉपर इम्प्लाई कर रहे हैं एंड द अनदर नेम ऑफ द होल ड्यूटी ऑफ अ मैन। अकॉर्डिंग टू डनिंग द प्लेटोनिक कंसेप्ट ऑफ जस्टिस ऑन द पॉलिटिकल साइड प्रॉपर ब्रिंगिंग आउट इन हाइएस्ट रिलीफ फर्स्ट द नेसेसिटी ऑफ एन ऑर्गेनिक यूनिट इन सोशल लाइफ सेकेंड। सी अकॉर्डिंग टू डनिंग द प्लेटोस कंसेप्ट ऑफ जस्टिस ऑन द पॉलिटिकल साइड प्रॉपर ब्रिंगिंग आउट इन हाइएस्ट रिलीफ फर्स्ट। पहले सबसे पहले एक रिलीफ मिलता है एक साइड में कि सब कुछ अच्छे से हो, इसका एक रिलीफ रहता है। सेकेंड द इम्पोर्टेंस ऑफ सिस्टमेटिक एडुकेशन एज कॉन्सेंट्रेटेड विद द हैपहैजर्ड लेजिस्लेचर इन रेगुलेटिंग द कॉमन इंटरेस्ट एंड थर्ड द नेशन्स बेसिक ऑफ एरिस्टोक्रेट इन गवर्नमेंट। सी तीन इंपॉर्टेंट बोले हैं उसने। ऑन द पॉलिटिकल साइड एक तो फर्स्ट रिलीफ देता है, सेकेंड सोशल लाइफ इंपॉर्टेंस टू एडुकेशन मिलता है एंड थर्ड लेजिस्लेटिव में प्रॉपर रेगुलेशन होता है। प्लेटोस थ्योरी बेस्टो अपॉन द स्टेट अ पर्सनैलिटी एंड इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस ऑफ इट्स ओन। सी प्लेटोस थ्योरी बेस्टो अपॉन द स्टेट और पर्सनैलिटी। प्लेटोस थ्योरी क्या है? ये प्रॉपर पर्सनैलिटी है और इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस ऑफ इट्स ओन। देर इज नो डाउट दैट द थ्योरी इज अ रिवॉल्ट अगेंस्ट द पॉलिटिकल सेल्फलेसनेस एंड इग्नोरेंस। सी इसमें कोई डाउट नहीं है, उसके अंदर पॉलिटिकल सेल्फलेसनेस है, सेल्फिशनेस है और इग्नोर किया है। जस्टिस इन प्लेटो इज अ पार्ट ऑफ ह्यूमन वर्च्यू एंड ऑल्सो अ बॉन्ड ऑफ स्टेट एट द सेम टाइम। सी जस्टिस इन प्लेटो क्या है? इज अ पार्ट ऑफ ह्यूमन वर्च्यू एंड अ बॉन्ड ऑफ स्टेट एट द सेम टाइम। सी जस्टिस क्या है? ये एक ह्यूमन वर्च्यू भी है और एक स्टेट के साथ बॉन्डिंग भी हो जाएगा आपका। इट इज द बॉन्ड, इट इज दैट बॉन्ड विच जॉइंस मैन टूगेदर इन सोसाइटी, राइट? इट इज दैट बॉन्ड जिससे क्या है, सब लोग सोसाइटी में एक साथ आते हैं। इट मेक्स मैन बोथ गुड एंड सोशली, इट मेक्स मैन बोथ गुड एंड सोशली। दिस आइडेंटिफिकेशन इज द फर्स्ट एंड द फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ प्लेटोस पॉलिटिकल फिलोसॉफी। ये आइडेंटिफिकेशन क्या है? ये एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है। नाउ अकॉर्डिंग टू फोस्टर दिस कंसेप्ट गिव बर्थ टू द ऑर्गेनिक थ्योरी ऑफ स्टेट। अब ये क्या दिया? दिस फंक्शन गिव्स टू द ऑर्गेनिक थ्योरी ऑफ स्टेट को जन्म दिया है। इन अ वे इट ऑल्सो रिसॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ इंडिविजुअल लिबर्टी एंड द लिवेथम स्टेट। इंडिविजुअल लिबर्टी को भी एक प्रॉब्लम सॉल्व करता है। इट ब्रिंग्स द फाइनल आइडेंटिफिकेशन बिटवीन द इंडिविजुअल एंड द सोसाइटी टू विच ही इज बॉर्न। इट ब्रिंग्स द, ये क्या है, फाइनल आइडेंटिफिकेशन देता है बिटवीन द इंडिविजुअल एंड द सोसाइटी टू विच ही इज बॉर्न। द कंसेप्ट इज ऑफ इम्पॉर्टेंस ऑल्सो ड्यू टू द फैक्ट दैट इट ब्रिंग्स अबाउट प्रोमिनेंट टू इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ डिविजन ऑफ लेबर एंड स्पेशलाइजेशन ऑफ फंक्शन फॉर द इफेक्टिव हार्मोनी इन द स्टेट। सी वाई दिस थ्योरी इज इम्पॉर्टेंट, इससे क्या होता है, डिविजन ऑफ लेबर होता है। डिविजन ऑफ लेबर यानी सी अभी आप बोलते हैं अपन कॉलेज में देखते हैं, फर्स्ट इज द प्रिंसिपल, देन कम्स द स्टाफ, देन कम्स द नॉन टीचिंग स्टाफ, देन कम्स द क्लार्क एंड ऑल, राइट? सो डिविजन ऑफ लेबर अच्छे से हो जाता है एंड स्पेशलाइजेशन फंक्शन होता है जिससे हारमोनी इन स्टेट रहती है। स्पेशलाइजेशन फंक्शन यानी जो जिसमें माहिर है वो वही काम करेगा, इससे क्या होता है, स्टेट अच्छे से चलता है अपना। मोर ओवर द सिग्निफिकेंस ऑफ प्लेटोस थ्योरी लाइज इन द फैक्ट दैट इट इज़ द
फोर रनर ऑफ द फिलोसॉफिकल एक्सप्लेनेशन ऑफ द स्टेट। और एक सिग्निफिकेंस क्या है, इट इज़ क्या है, ये स्टेट को अच्छे से चलाने में ज़रूरी है। सो आई थिंक वी विल वाइंड अप आवर लेक्चर हियर। इफ़ यू हैव एनी डाउट मेल इट टू माई मेल आई डी। माई मेल आई डी इज़ रसिका पगारिया @aramedu.in। थैंक यू। ए ही